हेलो फ्रेंड्स, आरजे ऑटोटेक चैनल में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त राहुल। आज मेरे पास एक गाड़ी है, किया सोनेट। इसमें कस्टमर का कंसर्न है, गाड़ी मिसफायरिंग हो रहा है और गाड़ी पिकअप भी नहीं ले रहा है। तो मेरे को प्रॉब्लम मिल गया है। क्या प्रॉब्लम है? ये वीडियो सिर्फ टेक्नीशियंस के लिए है। अगर आपका पास अगर स्कैनर नहीं है तो आप कैसे ऐसे प्रॉब्लम को आप शॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो चलिए मैं पहले आप लोगों को दिखाता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा है। गाड़ी को पहले स्टार्ट करता हूँ, इग्निशन ऑन किया, गाड़ी को स्टार्ट किया। देखिए यहाँ पे चेक इंजन आपका लाइट शो हो रहा है और गाड़ी में आप देख सकते हैं यहाँ से तो पता नहीं चल रहा है, गाड़ी में वाइब्रेशन हो रहा है इंजन पर। तो और थोड़ा थोड़ा जो आरपीएम है ये भी थोड़ा फ्लक्चुएट कर रहा है। पूरा कभी 1000 पे चला जाए, कभी 1000 का नीचे आ रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम है मैं आपको सामने से जो इंजन पे वाइब्रेशन हो रहा है ये मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं जो गाड़ी में वाइब्रेशन हो रहा है। देखिए आप यहाँ पे इंजन पर स्लो कीजिए, देखिए यहाँ पे इंजन पर वाइब्रेशन हो रहा है। तो ये जो कंसर्न है ये मिसफायरिंग का कंसर्न है। तो इसको भी विदाउट स्कैनर कैसे इस प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट करना है वो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। अगर आपके पास स्कैनर नहीं है तो वो कैसे दिखाना है। तो जो इसमें मेरे को पहले डाउट लग रहा था, जो इग्निशन कोयल है, इसका इग्निशन कोयल में प्रॉब्लम हो सकता है। मेरे को पहले ये मेरे को डाउट आया था। तो मैंने जो इग्निशन कोयल है इस चारों को चेक किया था, तो मेरे को ये इग्निशन कोयल मेरे को ख़राब मिला। तो इसमें आप लोगों को कैसे डायग्नोस करना है अगर स्कैनर नहीं है आपका पास। तो देखिए आपको जो इग्निशन कोयल का जो कपलर है इसको एक एक करके खोलना है। अगर खोलने के बाद जिसमें इंजन ज़्यादा वाइब्रेट हो रहा है तो ये आपका इग्निशन कोयल ठीक है। जिसमें वाइब्रेशन नहीं होगा इंजन में, जैसे इंजन कांपेगा, अगर ये वाइब्रेशन आपका गाड़ी पर नहीं आता है तो जिसमें नहीं आ रहा है वाइब्रेशन तो उसी में आप सस्पेक्ट कर सकते हो ये आपका जो इग्निशन कोयल है ये आपका ख़राब है। तो मैं पहले इस कपलर को मैं खोल के आप लोगों को दिखाऊंगा कैसे वाइब्रेशन करता है जब आप खोल के चेक करेंगे। तो देख सकते हैं मैं एक एक करके खोल रहा हूँ इसको। तो पहले एक नंबर इग्निशन कोयल को खोलते हैं। ठीक है, आपको मोबाइल पर शायद ये वाइब्रेशन पता ना चले, लेकिन आप इस वायर में देख सकते हैं कितना वाइब्रेशन हो रहा है। ये ऐसे वाइब्रेशन कर रहा है, देखिए। तो इसमें वाइब्रेशन है एक नंबर। जब मैंने खोला इसमें वाइब्रेशन कर रहा है। अभी मैं इसको लगा देता हूँ। लगाने के बाद आपको ऐसे चारों में चेक करना है। अगर जिसमें खोलने के बाद आपका वाइब्रेशन नहीं हो रहा है, देखिए इसमें मेरा वाइब्रेशन नहीं रहा है। तो जो मेरा प्रॉब्लम था ये 2 नंबर इग्निशन कोयल ख़राब था, तो इसमें वाइब्रेशन अभी नहीं कर रहा है। जब इसको लगाने के बाद भी अगर वाइब्रेशन नहीं होगा तो ऐसे आप लोगों को चारों में चेक करना। अगर जिसमें वाइब्रेशन हो रहा है खोलने के बाद कपलर, तो ये आपका इग्निशन कोयल। तो ये इग्निशन कोयल आपको पता चल गया ये खोलने के बाद ये इग्निशन कोयल ख़राब है। अभी ये भी चेक करना है, इसमें इंजेक्टर भी ख़राब हो सकता है। तो इंजेक्टर को कैसे चेक करना है, आप जो जिसमें आपका सस्पेक्ट लगेगा ये इग्निशन कोयल ख़राब है, इसको किसी और के साथ इंटरचेंज कर दीजिएगा। अगर ये जो 2 नंबर है, अगर ये मैंने 4 नंबर पे लगा दिया, तो अगर ये जो 2 नंबर पे प्रॉब्लम था ये अगर 4 नंबर पे चला गया तो आप 100% श्योर हो जाओगे कि जो इग्निशन कोयल इसका ख़राब है, आपका इंजेक्टर ठीक है।
तो मैंने आपको दिखाया इस विदाउट स्कैनर इसको कैसे चेक करना है। अभी मैं स्कैनर पे दिखाऊंगा वो कैसे डायग्नोस करना है। अभी अब जो आरपीएम है मेरा आरपीएम देख सकते हैं 1000 का ऊपर चला गया ये। तो अभी मैं इसको स्कैनर से चेक करवा के दिखाऊंगा आप लोगों को स्कैनर से कैसे चेक होता है। तो पहले मैं स्कैनर को कनेक्ट करता हूँ, उसके बाद आप लोगों को दिखाऊंगा। तो अब अभी मैं आप लोगों को स्कैनर में दिखाऊंगा। देखिए मेरा बीसीआई कनेक्ट किया हुआ और अभी मैं केडीएस पे इसका जो डीटीसी है ये चेक करूंगा। तो डीटीसी चेक करने के लिए एक्सपर्ट डायग्नोसिस पे जाना होगा। उसके बाद फॉल्ट कोड सर्चिंग इंडिया सेलेक्ट करना है। और अभी जो मेरा प्रॉब्लम है ये मेरा इंजन में प्रॉब्लम है, तो सिर्फ इंजन को सिलेक्ट करके मेरे को ओके पर क्लिक करना है। तो अभी देख सकते हैं ये जो मेरा इंजन में देखिए 2 फॉल्ट कोड आया है। तो ये क्या फॉल्ट कोड आया है ये मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है इंजन P03 4x0 रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड। तो जो मेरा मिसफायर कर रहा है ये सिर्फ 2 नंबर सिलेंडर पे है। देखिए P030200 सिलेंडर 2 मिसफायर डिटेक्टेड। तो इसमें मेरे को पता चल गया कि इसमें मेरा सिलेंडर मिसफायर कर रहा है। तो अभी मैं डाटा भी चेक करना है आप लोगों को। तो मैं डाटा दिखा रहा हूँ मैं आप लोगों को। डाटा एनालिसिस पे जाना है, इंडिया सेलेक्ट करना है। इसमें मैं आप लोगों को सिलेक्ट करके उसके बाद दिखाऊंगा। तो आप देख सकते हैं मैंने डाटा सिलेक्ट करके रखा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसमें जो मेरा प्रॉब्लम था 2 नंबर सिलेंडर पे मेरा इंजेक्टर 2 नंबर इग्निशन कोयल मेरा ख़राब है। तो अगर ऐसे आपका इग्निशन कोयल ख़राब रहेगा तो अगर अच्छे भले को देखें तो यहाँ पे देखिए 0-0 काउंट शो हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं आप 1 नंबर और 3 और 4 में 0-0 काउंट शो हो रहा है। ये मेरा अच्छा वाला इग्निशन कोयल है। अभी आप 2 नंबर पे देख सकते हैं मेरा ये जो काउंट है 500 से लगभग 600 तक ये देखिए 700 तक ये मेरा काउंट हो रहा है। तो अगर डाटा एनालाइज करके देखेंगे तो आपको ऐसे अगर ये काउंट अगर मिल रहा है आपको ऐसे जो 600 तक दिखा रहा है, ऐसे अगर काउंटिंग मिलेगा तो आपको पता चल जाएगा किस नंबर सिलेंडर पे कितना काउंट हो रहा है। तो इसमें प्रॉब्लम हो सकता है। तो जो मेरा प्रॉब्लम था कस्टमर्स का तो मैंने ये डायग्नोस कर लिया, पहले ही कर लिया था। सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए मैं विदाउट स्कैनर और स्कैनर से कैसे चेक करना है ये मैंने आप लोगों को दिखाया। अभी जो इग्निशन कोयल मेरा ख़राब है तो अभी मेरा पास नहीं है ये सामान। तो जब ये आएगा मैं इसको चेंज करने के बाद मैं आप लोगों को दिखा दूंगा जो मेरा प्रॉब्लम था ये सॉल्व हुआ कि नहीं। और जो डाटा एनालाइज करके दिखाया था आप लोगों को ये भी चारों में 0 काउंट शो हो रहा है कि नहीं ये भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो अभी फ़िलहाल वीडियो को यहाँ पे स्टॉप करेंगे क्योंकि मेरे पास सामान नहीं है। सामान आने के बाद इसको मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो स्टॉप करने से पहले मैं जो मेरा इंजन का वाइब्रेशन है ये थोड़ा टाइम चलने के बाद और ज़्यादा वाइब्रेशन करता है। तो अभी मैं आप लोगों को एक बार दिखाऊंगा। तो अभी देख सकते हैं मेरा इंजन कितना वाइब्रेशन हो रहा है इसमें। ऐसे स्टार्ट करने के बाद या थोड़ा टाइम अगर ज़्यादा चलने के बाद ये ऐसे वाइब्रेशन ज़्यादा होता है। तो ऐसे अगर वाइब्रेशन आपको मिसफायरिंग का केसेस मिले तो आपको सस्पेक्ट इसमें इग्निशन कोयल और आप इंजेक्टर चेक करके आप देख सकते हैं। अगर आपका पास स्कैनर नहीं है, स्कैनर है तो आपको तो पता चल जाएगा क्या फॉल्ट हो सकता है। तो फिलहाल वीडियो को यहाँ पे स्टॉप करेंगे और बाद में सामान आने के बाद दिखाएंगे आप लोगों को। देखिए अभी देख सकते हैं जो मेरा इग्निशन कोयल ख़राब था इस गाड़ी का। तो ये पार्ट्स मेरे अवेलेबल नहीं था तो ऑर्डर पे था। तो 6-7 दिन के बाद ये
जो इग्निशन कोयल है ये आ गया है। तो अभी इसमें फिटिंग करेंगे और फिटिंग करने के बाद इसका जो प्रॉब्लम था मिसफायरिंग का वो इसको चेक करेंगे। इसका रेट आप देख सकते हैं लगभग 3494 इसका रेट है। अभी इसको फिटिंग करेंगे और इसके बाद जो इसका DTC आ रहा था DTC को भी इरेज करके टेस्ट टाइप करेंगे इसका। तो चलिए इसको फिटिंग करते हैं पहले। लगा सरेटा चेक कर। तो इग्निशन कोयल अभी देख सकते हैं फिटिंग कंप्लीट हो गया है। अभी इसका DTC इरेज करके देखेंगे। देखिए मेरा BCI कनेक्ट है और इग्निशन भी ऑन है। अभी DTC को स्कैन करेंगे, पहले एक्सपर्ट डायग्नोसिस पे जाना है और फॉल्ट कोड सर्च करना है। तो प्रॉब्लम मेरा सिर्फ इंजन में था, सिर्फ इंजन को सिलेक्ट करके स्कैन करूँगा। कोड देखिए अभी पहले हिस्ट्री में था, अभी पेंडिंग पे चला गया। तो इसको इरेज करेंगे। इरेज ऑल DTC, डिलीट। देखिए अभी 0 शो हो रहा है, अभी कोई DTC नहीं है। इस कंडीशन में अभी स्टार्ट करके चेक करेंगे। चेक लाइट भी चला गया और जो वाइब्रेशन था इंजन मिसफायरिंग जब हो रहा था, अभी वाइब्रेशन आप देख सकते हैं। एक्सेलेटर मारे जाओ सही। तो यहाँ पे जो मेरा प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया है। तो ये इग्निशन कोयल ख़राब था, इसको चेंज करके प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। अगर आपका भी ऐसे मिसफायरिंग का प्रॉब्लम मिल सकता है तो आप इस से जैसे मैंने डायग्नोसिस किया था विद KDS विदाउट स्कैनर, तो कैसे डायग्नोसिस करना है ये आप लोगों को मैं वीडियो के माध्यम से यह दिखाया। अगर ये वीडियो देख के आप लोगों को अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ मिलेंगे। थैंक यू।